ये देखो मेरा क्यूटी पाई। ये है मेरे क्यूटी पाई पपीज, जिनका दिन शुरू होता है मस्ती और शैतानी से। पहले तो थोड़ी रेसलिंग हो जाए एक दूसरे को पिन करते हुए, और फिर शुरू होती है इनकी एपिक चेस, एक दूसरे के पीछे। इतने प्यारे हैं ना ये, बस इनको लव शव और अटेंशन चाहिए। मेरी तरफ देखो, इनकी क्यूट आईज और ये पेंटिंग फेस, और ये बस कभी इधर कभी उधर एक्सप्लोर करते रहते हैं। इनके साथ हर दिन एक नया एडवेंचर है, प्योर जॉय है। आपको कौन सा पपी सबसे क्यूट लगा? कमेंट्स में बताओ।